स्नेजिंग या छींकना, कई लोगों को सही तरीके से छींकना भी नहीं आता। आप लिफ्ट में हो या कोई आपके सामने खड़ा हो, इस तरीके से छींकते हैं कि सारे छींक के पार्टिकल उनके आंख पर चले जाते हैं। सब लोग आपकी तरफ देखते हैं तो आपको बहुत खराब या गिल्टी लगता है। इसलिए आपको अगर छींकने की प्रॉब्लम है या बार बार छींक आती है तो एक रुमाल अपने साथ रखे और जब भी छींक आए तो अपने मुंह पे रख ले। अगर आपके पास रुमाल नहीं है तो पहले साइड में हो जाए, अपने मुंह पे अपना हाथ रखे, फिर छींके।